आज संडे संडे राइड तो बनती है। वेलकम बैक टू द चैनल गाइस। अभी ऑफ रोडिंग करने जा रहे हैं, मैं और भी कुछ राइडर्स हैं, मैं भी जा रहा हूँ यहीं जयपुर में ही। तो फटाफट से, मैं थोड़ा सा लेट हो रहा हूँ तो बाइक के ऊपर चल के बाइक पे बात करते हैं अपन लोग। वो लोग शायद मेरा वेट कर रहे हैं, फटाफट से चलते हैं फिर बात करते हैं। कैमरा वैमरा सब रेडी है अपना, टूल्स रख लिए बैग में। टूल्स इसलिए बाई चांस कुछ हो जाए, कोई दिक्कत आ जाए बाइक में, उसके लिए टूल्स रखने ज़रूरी हैं। बाकी मैं तो हमेशा रखता ही हूँ, एज यू ऑल नो। चलो तो गाइस चलते हैं, सब लोग वेट कर रहे हैं, फटाफट से चलते हैं। मोटोक्रॉस संडे विद मोटोक्रॉस बाइकर्स, मजे आने वाले हैं इस संडे राइड पे। वाह, एग्जॉस्ट साउंड, ये सब सुन के मुझे भी लग रहा है कि एनएस के अंदर में लगा लेना वाह, मजा आ गया। सारी मोटोक्रॉस बाइक्स के बीच में अपनी एक नेकेड बाइक। मोटोक्रॉस मैडनेस, सारे राइडर्स एक साथ। ये हमारे नौशाद भैया, एक नंबर। ऑफ रोडिंग एक्सपीरियंस लेना यहीं से शुरू। अपनी एनएस मात खाएगी ये मोटोक्रॉस बाइक से। रोड पे अपन पीछे छोड़ रहे थे, इधर ये छोड़ेंगे।
राइडर्स। बाय गॉड, मज़े आ गए। ऐसी उधम पहले कभी नहीं देखी। संडे विद मोटोक्रॉस बाइकर्स, दिस वॉज अमेजिंग मैन। एनएस तो खैर चला नहीं सकते क्योंकि उसके सॉकर बोल जाएंगे। ऐसे सॉकर उसके लिए रेस मतलब रोड के लिए ही है, ऐसे ऑफ रोडिंग के लिए नहीं है। ये प्रॉपर ऑफ रोडिंग बाइक्स हैं, आपको पीछे में दिख रही होंगी। मज़े आ गए सारे राइडर्स के साथ। सुपर संडे। बाइक और नहीं चला रहे क्या नौशाद भैया? फर्स्ट टाइम मोटोक्रॉस में चलो जी, ऑफ रोडिंग खत्म। अभी कुछ भोजन पानी किया जाए। ऑल राइडर्स टुगेदर एंजॉयिंग संडे। दिस वाज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस आई हैड इन माय लाइफ टाइम। एक वो हीरो वाला एंड सेकंड दिस मोटोक्रॉस। मज़े आ गए बॉस।
It was like an heaven for motocross riders. आधे पौन घंटे की मस्ती के बाद बैक टू रोड। और ये अपने टायर साथ नहीं दे रहे ऑफ रोडिंग में। मैन ऊपर चढ़ाने में मेहनत लग रही है। चढ़ गई वैसे, कहीं कहीं टायर स्प्री मारे थे। कुछ राइडर्स आ गए, कुछ आ रहे हैं। अभी आप लोग सोच रहे होंगे, अभी थोड़ी देर पहले तो उधर ट्रैक पे मस्त बाइकें दौड़ा रहे थे, रोड पे चल रहे थे, एकदम से ये कहाँ, ये अपना रूम है। क्यों, कैसे, कब, ऐसा क्यों हुआ, इसके जवाब भी दूंगा। हुआ क्या था, अपने कैमरे की बैटरी हो गई थी डेड। एक्स्ट्रा बैटरी में ले जाना भूल गया था, ना चार्जर लेके गया था, इस वजह से आगे कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हो पाया। जो रिकॉर्ड हुआ वो इधर है, सब मेमोरीज है। मस्त मज़े आए, आज पूरा संडे एंजॉय किया। मोटोक्रॉस संडे 2-3 बार ही बोल चुका हूँ वीडियो में। अभी रूम पे आ गया, अभी रात के 9 बज रहे हैं। मज़े आ गए, सुबह 9 बजे निकले थे, रात के 9 बजे घुसे हैं। 12 घंटे फुल उधम मज़े लिए, ऐसे ऐसे मज़े आए भाई साहब। कुछ कुछ बातें कैमरा के पीछे भी होती हैं, तो उनमें वो कुछ पर्सनल होती हैं, तो चलो आप लोग समझ गए ना मेरी भावनाएं, बस इतना काफ़ी है। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, राइड सेफ।